शुक्राम है, हमने नाका तो सही जगह लगाया है ना? जनाब ये सही जगह नाका लगाया है। यहाँ से तस्कर आते जाते हैं। तस्करों का ये चोर रास्ता है, तू ध्यान रखना कोई बिना चेकिंग ना जाने पाए। ठीक है जनाब। अरे छोरे तू चौकस रहिए, इधर उधर दोनों तरफ ध्यान रखना है। यहाँ से तस्कर आते जाते हैं। अरे रोक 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 है। हाँ जनाब, क्या बात है? अरे कहाँ जा रहा है? जनाब इसके कब्जी हो रही है। उसका टिक्का लगवाने जा रहे हैं डॉक्टर के पास। अरे कितने दिन हो गए इसको दवाई दिलाते हुए तेरे को? काल तो जी बहुत बढ़िया डॉक्टर ने दिखाए हुए इन्हें। इसो टिक्को लगाए हुए बड़े ऊँट की कब्जी खुल जाए पड़ेंगी तो कोई नहीं खुली। अरे इसको कितने दिन हो गए रोटी खाए हुए को? 15 दिन हो गया जी। अरे ऐसे कर, वापस मोड़ और इसको पेट भर खाना खिला। अरे इसके कब्जी क्या खुलेगी, इसके पेट में तो एक दाना ही नहीं है। चलो जाओ भागो यहाँ से, पहले इसको पेट भर के खाना तो खिला के लिया। चल मोड़ इसको। ठीक है साहब जाओ। हाँ वापस जाओ। आ जाते हैं पता नहीं कैसे कैसे यहाँ। अरे शुक्राम, ये औरत किसको लेकर आ रही है यार इस तरह ये? अरे मैडम के बात है? जी ये है मेरा पड़ोसी गूंगा, मेरी तरफ देख के छींके मारता है और शरारत करता है। ये कोई हमारा काम थोड़ा ही है। इसे सरपंच के पास लेके जाओ। जाओ, हमें अपना काम करने दो। जी मैं इसे सरपंच के पास लेके गई थी, पर ये किसी की नहीं सुनता। ये पुलिस से डरता है और किसी से नहीं डरता। आप इसे समझाओ। अरे क्या बात है? मैडम ये क्या कह रहे हैं, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रही। जी मैं समझाती हूँ आपको। ये कह रहा है मैं परिवार में अकेला हूँ, मेरे घर में कोई नहीं है, और जब मैं कुंडी सोटे में चटनी रगड़ के खाता हूँ तब ये छमका लगाती है और मुझे चिढ़ा चिढ़ा के खाती है। अच्छा ये बात है। अरे मैडम जी, अपने घरे वो छिंके मारे या अपने घरे वो खांसा है तो आपको इसमें क्या इतराज है? जी मैं बताती हूँ, हम दोनों हैं पड़ोसी और हमारे दोनों के घर की जो दीवार है वो है थोड़ी सी नीची। तो ये वहाँ से मेरी तरफ कभी छी छी छींक मारता है तो कभी खू खू खांसता है। अच्छा ये बात है। आप दोनों के बीच में वो दीवार ही दीवार बन के खड़ी है। आप लोग उसको ऊंची क्यों नहीं करवाते? साहब जी दीवार सांझी है और ये मुझे आधे पैसे भी तो नहीं देता। क्यों रहा? तू आधे पैसे क्यों नहीं देता इसको? मैडम जी ये क्या कह रहे हैं, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रही। जी मैं बताती हूँ। जी ये कह रहा है मेरे कौन सा घूंघट वाली है, मैं छड़ा मलंगू, मैं क्यों दीवार ऊंची करूँ, क्यों पैसे दूं? तो फिर इसमें कसूर किसका है? जी इसी का ही है। ये गूंगा लगता ही है, 100 तेजों का तेज है, बहुत चालाक है, 3 औरतों को तलाक दे चुका है। अरे मैडम ये क्या कह रहा है? ये भी मैं ही बताती हूँ। जी ये मेरे लिए बोल रहा है, तू कौन सा कम है, तू भी तो चौथी जगह आई है। जनाब फेंको तो मैंने सिद्धो कर दूं। अरे चुप कर, ओ तेरे बस को कोनी, वो तो रोड़ो ही हो रहा है। अरे चुप करो, नहीं तो थारा दोनों के बीच की दीवार ही ढा दूंगा। अरे मुझे ये बताओ,
अब तुम दोनों का झगड़ा दीवार का है कि छींके मारने का है या खांसने का है? जी ये छींकता भी है और खांसता भी है। जनाब फेंको तो इंगी छींक के मैं सारू ही की बंद कर दूं। अरे मैडम, ये छींके मारता है, खांसता है, तो तू इसे किसी अच्छे डॉक्टर के पास क्यों नहीं लेके जाती? अरे मैडम, ये भाग क्यों गया? जी इसने पहले भी छींक मारी थी तो मैं इसे डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर ने जाते ही इसे 14 दिन के लिए क्वारंटाइन कर दिया था। हमारा ये वीडियो पूरी तरह से काल्पनिक है, फिर भी हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप ट्रैफिक के नियमों की पालना करें और कानून व्यवस्था बनाए रखने में पुलिस का सहयोग करें।